हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग इसे आशा करता हूँ लोग पढ़ गया होंगे। तो गैस यहाँ पर तो देखिए इसमें कहूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास सैमसंग का गैलेक्सी S24 FE डिवाइस है जी। गैस अगर आपके पास भी सैमसंग का S24 FE 5G लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या नहीं रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इसको 100% फिक्स कहूँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करना, यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन आपके लेके आते रहते हैं। कोई सवाल आपका कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट कर रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। वैसे आपका सवाल आपका रीजन कुछ हो सकता है, जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई अपने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में साउंड कम हो चुका है, आ नहीं रहा है। किसी भाई का सवाल है स्पीकर में धूल मिट्टी पड़ गई जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है। किसी भाई का सवाल है हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर की आवाज़ रुक गई है। किसी भाई का सवाल हो सकता है कि हमारा मोबाइल पानी में चला गया है, स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें। स्पीकर रिगार्डिंग A to Z कोई प्रॉब्लम आ रही है, आपको इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। मैं यहाँ पर आपको लेके चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊंगा, सेम सेटिंग आपको फॉलो करना है और आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। तो चलिए किसी पर मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहली बात आपको सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद सबसे आपको नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सॉफ्टवेयर अपडेट का। जैसे किसी भाई का सवाल सकता है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है हमारे स्पीकर में आवाज़ कम आ रही है, ये स्पीकर में साउंड नहीं आ रहा है, कैसे ठीक करें। तो गाइस यहाँ पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, सैमसंग के डिवाइस में अपडेट के साथ में कभी कभी बग आ जाता है जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद आपका स्पीकर साउंड प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको नेक्स्ट अपडेट वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रीच करेंगे, उसमें आपके बग प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएंगे। एक सॉफ्टवेयर होता है, सॉफ्टवेयर के साथ ही वो फिक्स कर देते हैं। देन आपको सॉफ्टवेयर के ऊपर एक ऑप्शन दिखाई देगा SBT का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप SBT पे आओगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा हियरिंग एनहेंसमेंट का, इस पर आपको क्लिक करना है एंड आपको देन नीचे आना है। सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा फ़ोन स्पीकर, तो आपको चेक कर लेना ये कहाँ पर है। वैसे फर्स्ट टाइम आओगे तो हो सकता है डिफ़ॉल्ट पे हो, जैसे मेरा बीचों बीच में है डिफ़ॉल्ट पर होगा, ठीक है। अगर आपको चेक कर लेना कहीं लेफ्ट या राइट तो नहीं है। दरअसल यहाँ से होता क्या है, आप अपने स्पीकर को एक साइड के स्पीकर को कंट्रोल कर सकते हो, चाहे ऊपर का हो चाहे नीचे का हो। एक स्पीकर को आप बंद कर सकते हो। तो आपको चेक कर लेना ये लेफ्ट है कि राइट है। अगर लेफ्ट या राइट है तो आपको इसे बीचों बीच में कर देना है। प्रॉपर तरीके से आपके स्पीकर में बराबर साउंड आने लगेगा। एंड किसी भाई का सवाल है हमारा तो ऑलरेडी डिफ़ॉल्ट पे लगा हुआ बीचों बीच में, फिर भी साउंड कम आ रहा है आ नहीं रहा है। तो आपको करना क्या है, एक बार लेफ्ट या राइट करने के बाद इसे दोबारा से बीचों बीच में लगा देना है। कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है, वो आने लगेगा। सबसे पहली बात यानी कि अपडेट कर देना, हिला देना एक बार और आपको बीचों बीच में ही लगा देना है। देन आपको आना बैक। अब किसी भाई का सवाल था हमारे स्पीकर में पानी भर चुका है, स्पीकर में धूल मिट्टी भर के जिसकी साउंड कम आ रहा है, कैसे कर रहे हैं। तो आपको करना क्या है, गूगल पे जाना है, किसी भी ब्राउजर पे चले जाना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे आप क्लियर स्पीकर सर्च करोगे आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर फर्स्ट नंबर पर ही, ठीक है। इस पर आपको क्लिक करना है। आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, इसको आपको ऊपर लिख के आना है और आपको ये बॉक्स दिखाई दे रहा है। एक चीज़ ध्यान रखा, हम यहाँ पर गूगल पर आए हैं तो ऐड वगैरह आ सकते हैं, ऐड को आपको हटा देना है और आपको ये बॉक्स दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी भरा हो निकाल कर फेंक देगा। चलिए हम क्लिक करते हैं। जैसे आप इसे क्लिक करोगे लगातार 20-20 सेकंड तक 2-3 बार चला देना, आपका स्पीकर क्लीन एंड साफ हो जाएगा। प्रॉपर तरीके से स्पीकर में साउंड आने लगेगा, पानी वगैरह वो सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना, यहाँ पर पहली बार आए सब पाइप लेना। थैंक यू सो मच। आज की वीडियो में बस इतना ही।